मैंने वो फ़ोटो देखी जो आपको स्क्रीन में दिख रही होगी। मेरे को बस वो आधी आधी रीलें दिख रही है जो आधी आधी लोगों ने डालते रहते हैं ना फीड में, सो वही दिख रही है, उससे आगे कुछ नहीं दिख रहा। मम्मी अब भी प्याज बटोर रही है। वही फ़ोन में तो थोड़ा साफ दिख रहा है, लेकिन इतना अंधेरा हो गया कि सामने देखो कैमरा भी खुल गया, क्योंकि तभी खुलता है जब अंधेरा होता है। और वेलकम बैक टू आयुष बर्थवाल व्लॉग्स। तो गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब भाई। मैं उठ गया हूँ, बाकी पीयूष का सुबह सुबह काम है टीवी देखना। और भाई अब हम करते हैं थोड़ा देर में नाश्ता, मम्मी धो रही है कपड़े। तो भाई मौसम आज थोड़ा सही है, धूप भी नहीं है ज़्यादा। जो परसों की बारिश हुई उसके बाद से मौसम बढ़िया है। और हाँ भाई, इंस्टाग्राम पे एक रील वायरल हो रही है भाई, एक मम्मी और बेटे की जो पानी में डूब रहे हैं। मेरे को बस वो आधी आधी रीलें दिख रही है जो आधी आधी लोगों ने डालते रहते हैं ना फीड में, सो वही दिख रही है, उससे आगे कुछ नहीं दिख रहा। तो भाई कमेंट में बता देना उस रील में वो क्या रहा है। गंगा जी में एक बच्चा डूब रहा है, फिर उसकी अम्मी भी कूद रही है, शायद ऐसा ही कुछ है, बता देना भाई। और बाकी अब हम नाश्ता करते हैं। तो गाइस मैंने वो रील देख ली है भाई, और बहुत इमोशनल है भाई। मतलब मौत भी अलग नहीं कर पाई भाई उसके, उस बेटे को अपनी वहाँ से। मैंने वो फ़ोटो देखी जो आपको स्क्रीन में दिख रही होगी, बहुत इमोशनल थी भाई वो वीडियो। भाई गाइस हमने नाश्ता कर लिया है और मम्मी और कर रहे हैं बाहर काम। क्या काम कर रहे हैं नहीं खाता आपको डोकरे में। और भाई साहब बाहर मौसम क्या हो गया है, ऊपर देखो बारिश का मौसम फिर होगी क्या बारिश अब। अभी तो धूप थी, देखते हैं मम्मी और क्या कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं मम्मी प्याज का? हम लोग प्याज पे खाना, तुम प्याज उड़ा हमने प्याज खाने। आज मौसम खराब छो हूँ, बरखा लगन वाली, हमें प्याज बन उपाड़ना साड़ी वो सर्द भी हो रहा अभी पद्दा गड़ियों प्याज खाओ इतना कटा तो भी दिख रहा क्या कट रही इसमें हुई क्या कट नहीं हो रही। और मम्मी और यहाँ प्याज खड़ रहे हैं। और भाई भयंकर की बारिश हुई आज तो, ये देखो ऊपर देखो कैसा मौसम हो गया है। इधर को देखो और इधर को देखो, इधर को पूरा सफ़ेद, इधर से देखो पूरी बारिश आ रही है। मतलब भयंकर ही बारिश होगी शायद। गाइस तूफान इतना भयंकर होएगा और होने वाला है कि भाई मेरा अंदर ना वाईफाई भी बंद हो चुका है, क्योंकि वाईफाई मेरा टावर से कनेक्ट है ना, इसलिए। ये देखो हवा चल रही है बहुत तेज़ और मौसम भी बहुत भयंकर हो गया है। अभी तो भयंकर धूप थी और वाईफाई भी डिस्कनेक्ट हो चुका है, मतलब बहुत तगड़ा होने वाला है जो होगा, ठीक है। ये देखो कमेंट कर देना भाई आज संडे के यहाँ किस किस के यहाँ ऐसा मौसम हुआ। गाइस मौसम पूरा अंधेरा हो चुका है, देखो अंदर पूरा अंधेरा हो गया, मैं दिख भी नहीं रहूँगा। ये देखो भाई, और बाहर दिखाता हूँ मैं आपको कितना भयंकर मौसम हो गया है। ये देखो पेड़ देखो कैसे हिल रहे हैं, बाकी ऊपर देखो मौसम, बाकी इधर को देखो, इधर को अलग ही लाइट है। और यहाँ देखो बहुत तगड़ा ही मौसम हो चुका है। बाकी पीयूष गए छत में कपड़े लेने के लिए, हम भी चलते हैं उसके साथ, कपड़े उड़ ना जाए। हो टाइल उखड़ गई हवा से, हाँ यहाँ से टाइल ही उखड़ गई भाई, दरवाजा लगा शायद अभी, फिर लग रहा हो। जल्दी चल भी उस नीचे, भयंकर मौसम हो चुका है। कट्टा फेंकते नीचे, ये लो। अबे चले गया नीचे। मम्मी अभी प्याज बटोर रही है क्योंकि बारिश हो चुकी है। ये देखो सारे देखो बादल कितने ज़्यादा आ गए। वही फ़ोन में तो थोड़ा साफ दिख रहा है, लेकिन इतना अंधेरा हो गया कि सामने देखो कैमरा भी खुल गया, क्योंकि तभी खुलता है जब अंधेरा होता है। और भयंकर बारिश हो गई, उल्टी बारिश आ रही है। ओह
बाहर भयंकर बारिश हो चुकी है, मैं पूरा गिल्ला हो गया क्योंकि उल्टी बारिश आ रही है अंदर। बारिश भाई आप देख सकते हैं हमारी में क्या हो रहा है। बारिश आपको भाई आने को पंखा पे भाई तभी। परसों वाले ब्लॉग में भी आपने देखा ही होगा कि कितनी भयंकर बारिश हुई थी, और भाई आज भी ऐसा ही हो गया है क्योंकि कल मैंने ब्लॉग डाला नहीं था और आज भी बहुत भयंकर बारिश हो चुकी है। बरांडा भी पूरा गिल्ला हो चुका है क्योंकि उल्टी बारिश हो रही है और मैं भी पूरा गिल्ला हो गया था। ये देखो भाई बाहर दिखाता हूँ मैं आपको अभी फिर से। ये देखो नीचे देखो पूरा पानी पानी और बाहर भयंकर ही बारिश हो रही है। कौन बोलेगा कि अभी दिन के 10 बज रहे हैं, 10 नहीं सॉरी 11 बज रहे हैं सुबह के, और देखो मौसम कैसा हो गया है बाहर। तो गाइस आज के ब्लॉग को एंड करते हैं यहीं पे। आई होप आपको ये आज का छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना प्यारा सा, और बता देना कि आपके यहाँ भी ऐसा मौसम हो रहा है, ठीक है। तो आज का ब्लॉग थोड़ा छोटा रहा लेकिन बढ़िया रहा। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।